Good morning, children. How are you all? So, children, today we are going to start with a general awareness subject. Okay? But before that, join your hands and get ready for the prayer. So, let's start, children. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo, Maheshwara. गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः. वेरी गुड चिल्ड्रन. सो चिल्ड्रन, एज आई टोल्ड यू ऑल, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट विद जनरल अवेयरनेस सब्जेक्ट. ओके, नाउ इन योर जूम सेशन चिल्ड्रन, वी हैव स्टार्टेड विद अ टॉपिक वाइल्ड एनिमल्स. राइट, हमने एनिमल्स के बारे में सीखा. देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स, वाइल्ड एनिमल्स, पेट एनिमल्स एंड डोमेस्टिक एनिमल्स. ओके, एंड वी हैव लर्नड अबाउट वाइल्ड एनिमल्स इन योर जूम सेशन. राइट, सो टुडे अगेन वी विल स्टार्ट विद द टॉपिक वाइल्ड एनिमल्स एंड सी the pictures, the practice work which is given for you all in your general awareness book. Okay children, so children, first of all we will learn who are wild animals. Right, the animals which live in jungle. Maine bataya tha na zoom session mein, wild animals kahan rehte hain? They live in the jungle and they are very dangerous, like tiger, lion, right? Yes, leopard. They are called as wild animals. Okay children, now why wild animals live in jungle? We can't keep wild animals at home. Hum wild animals ko apne ghar pe rakh sakte hai? No, because they need a greenery place. जंगल में, फॉरेस्ट में बहुत सारे ट्रीज होते हैं, राइट? बहुत ज़्यादा ग्रीनरी होता है. दे नीड अ वाइड एरिया, बिग एरिया. उनको बड़े बड़े एरियाज चाहिए होते हैं एंड दे नीड प्लेंटी ऑफ वाटर. ओके, यस, आई एम स्पीकिंग अबाउट वाइल्ड एनिमल्स. ओके चिल्ड्रेन, so we can't keep wild animals at home. Okay children, now we will see the page which is given in your general awareness skillsheet book for the topic wild animals. Okay children, so children, this is your general awareness skillsheets book. In this book, open to your page number 70. Okay, now this is the page for the topic wild animals. Wild animals live in forest. See, in this page you can see so huge animals. Kya in animals ko aap ghar pe rakh sakte ho? No, because they are dangerous, right? Can you keep leopard at home? Can you keep tiger at home? No, always wild animals live in forest. They like to live in forest. Okay, so let us read the names together given on this page for the topic wild animals. Okay, can you see something is written at the top? Wild animals live in forest. Yes, maine bataya na aapko wild animals kahan rehte hain? Forest mein rehte hain, जंगल में रहते हैं. ओके, सो लेट्स स्टार्ट चिल्ड्रन. यू हैव टू ओपन योर बुक टू पेज नंबर 70 एंड देन यू हैव टू रिपीट द नेम ऑफ द एनिमल्स अलोंग विद मी. ओके, ड्यूरिंग द जूम सेशन व्हाट वी डू, व्हेन यू आर रीडिंग यू टेक योर पेंसिल इन योर हैंड एंड यू कीप योर पेंसिल ऑन द पिक्चर. राइट, जो भी
एनिमल या फिर जो भी ऑब्जेक्ट का नाम मैं लेती हूँ, आपको पेंसिल उस पिक्चर पे रखना है, सो दैट यू कैन रिकॉग्नाइज वेरी वेल नेक्स्ट टाइम व्हेन यू आर रीडिंग अलोन. ओके, सो लेट्स स्टार्ट चिल्ड्रन. टेक योर पेंसिल इन योर हैंड. वाइल्ड एनिमल्स. व्हाट इज द फर्स्ट पिक्चर? एप. एप. ओके, द ब्लैक वन. देन बियर. बियर. लेपर्ड. ओके, लेपर्ड. देन मंकी. लुक एट द मंकी. मंकी. फॉक्स. फॉक्स. एलिफेंट. एलिफेंट. टाइगर. टाइगर. ओके, देन कम टू द नेक्स्ट पेज. क्रोकोडाइल. क्रोकोडाइल. लायन. लायन. ऑटर. ऑटर. स्नेक. स्नेक. जिराफ. जिराफ. रैबिट. रैबिट. डियर. डियर. एंड टोटॉइस. टोटॉइस. ओके, नाउ चिल्ड्रन, ऑन दिस पेज, पेज नंबर 71, यू कैन सी द पिक्चर ऑफ रैबिट एंड टोटॉइस. नाउ यू विल से, मैम कुछ लोगों के घर पे रैबिट भी होता है एंड टोटॉइस भी होता है. यस, व्हाई? बिकॉज दे डोंट हार्म अस. रैबिट एंड टोटॉइस डोंट हार्म अस. ओके, बट क्रोकोडाइल, लायन, जिराफ, टाइगर, लेपर्ड, यस, दे विल हार्म अस, राइट? दे आर डेंजरस. स्नेक, सो वी कांट कीप दीज एनिमल्स एट होम. ओके, सो हियर आर द टू पेजेस फॉर द टॉपिक वाइल्ड एनिमल्स. ओके, सो इवन यू हैव टू open this page and you have to practice reading the name of the animals, recognizing the name of the animals by looking at the picture. Okay, and you have to read very well so that you know, you can differentiate. Yes, what are wild animals? अगर मैं किसी भी animals का नाम लेती हूँ, आपको पता होना चाहिए कि ये wild animal है या pet animal है. Okay children, then after this come to the next page, page number 72. Okay children, help Priya and Rahul to find their way to the camp. Write the first letter of the animals they come across in the given circles. Okay children, now on this page you can see other animals also, like zebra, hippopotamus, peacock, right children? Now even zebra and hippopotamus are also called as wild animals. Okay, because they live in jungle. Yes, zebra is also called as wild animal. Zebra needs greenery. Okay, zebra needs greenery. They can live only in the forest. They need plenty of water, so they can't live at home, right? अब zebra को घर पे रख सकते हो? No. So even zebra is a wild animal. Okay children, now यहाँ पे इस पेज में क्या करना है, आप देख सकते हो हर एक एनिमल के बाजू में सर्कल्स दिए हैं. उस एनिमल को पहले आपको रिकग्नाइज करना है कि इसका ये एनिमल का नाम क्या है, एंड देन विद द हेल्प ऑफ योर पेरेंट्स यू हैव टू राइट द फर्स्ट लेटर ऑफ द एनिमल. ओके, फॉर एग्जांपल लायन, एल. एल फॉर लायन, राइट? और मैंने ये एनिमल्स के नाम आपको लिटरेसी में भी पढ़ाया था. यस, हिप्पोस. हिप्पोपोटामस. एच फॉर हिप्पोपोटामस. देन तो हिप्पोपोटामस के बाजू में जो सर्कल है उसे वहाँ पे आपको एच लिखना है.
ओके, जिराफ, जी फॉर जिराफ, यू हैव टू राइट जी, समझा आपको? सी, यू कैन सी ऑन द स्क्रीन नाउ दैट आई हैव रिटन द फर्स्ट लेटर ऑफ द एनिमल्स. ओके, डियर, डी फॉर डियर, लायन, एल फॉर लायन, कैमल, सी फॉर कैमल, एलिफेंट, ई फॉर एलिफेंट, टोटॉइस, टी फॉर टोटॉइस, पिकॉक, पी फॉर पिकॉक, मंकी, एम फॉर मंकी, ज़ेब्रा, जेड फॉर ज़ेब्रा. ओके, इन दिस वे यू हैव टू कंप्लीट दिस पेज नंबर, यस, दिस पेज फॉर द एक्टिविटी. ओके चिल्ड्रन, सो दीज आर द पेजेस विच इज गिवन फॉर द टॉपिक वाइल्ड एनिमल्स. फर्स्ट प्रैक्टिस रीडिंग द नेम ऑफ द एनिमल्स, रिकॉग्नाइजिंग द एनिमल नेम्स, एंड देन यू हैव टू प्रैक्टिस बाई डूइंग दिस एक्टिविटी. ओके चिल्ड्रन, नाउ टेक आउट योर बुक एंड स्टार्ट डूइंग योर वर्क. फर्स्ट read the name of the animals, recognize the animals, wild animals, and then come to this activity page. Okay children? Yes, thank you, bye bye.